हरिओम फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। कफ खांसी स्वयं कोई रोग नहीं है, यह अन्य रोगों का लक्षण मात्र है। खांसी यदि बनी रहे तो अन्य रोग वो उत्पन्न भी कर सकती है। खांसी के कारण दुर्बलता आती है। उसके अलावा गले, सांस की नलियाँ फूलना, फेफड़े व दिल की बीमारियां भी होती हैं। टीबी, दमा में भी खांसी प्रमुख लक्षण होते हैं। जब तक खांसी का मूल कारण हमको पता नहीं चलता, तब तक हम उसके रिलेटेड कोई भी सिरप पीते हैं तो अपने को क्षणिक लाभ होता है, प्रॉपर इलाज नहीं होता है। उसको प्रॉपर ठीक करने के लिए खांसी क्यों हो रही है वो जानना जरूरी है। और खांसी दो प्रकार की होती है, एक तो सूखी खांसी, दूसरी कफ वाली खांसी। सूखी खांसी में कभी कभी कफ आता है, बहुत कम आता है। उसमें गला में खराश भी होती है और गला घिसता भी है। जबकि कफ वाली खांसी में थोड़ा ही खांसी आती है और बहुत सारे कफ बाहर निकलते हैं। पुरानी खांसी के प्रायः कफ होता है। गर्म चीज़ें खाने पीने से काम चलता है। जुखामी खांसी होने का प्रमुख कारण होता है जब तक हम कोई अन्य भोजन या उसके रिलेटेड कोई भोजन अच्छा खाए तो इसमें काफ़ी हद तक अपने को लाभ मिलता है। श्वास खांसी में नींबू में काली मिर्च, नमक भरकर चूसने से लाभ होता है। खांसी में पालक के रस को हल्का सा गर्म करके कुल्ले करने से लाभ होता है। दालचीनी चूसने से भी खांसी नहीं आती है।